क्या आपने कभी सांप के फुफकारने की आवाज सुनी है? सांप हिस की आवाज निकालता है। अब एक बार आप इस वीडियो को रोककर सांप की तरह आवाज निकालने की कोशिश कीजिए। आप गौर करेंगे कि आगे के दांतों के बीच से हवा निकलने से यह आवाज आ रही है। इस दौरान आपकी जीभ भी दांतों को छू रही है। अगर आप मुंह खोलकर हिस करने की कोशिश करेंगे तो सिर्फ मुंह से हवा निकलेगी। लेकिन क्या आपको पता है कि सांपों में आगे के दांत नहीं होते? फिर भला वह खतरनाक फुफकार की आवाज कैसे निकाल सकता है? आइए जानते हैं इस वीडियो में। वैज्ञानिकों ने सांप के फुफकार से जुड़े सवाल का जवाब दिया है। उन्होंने बताया कि सांप फुफकार की आवाज ग्लोटिस से निकालता है। ग्लोटिस उसके श्वसन तंत्र से जुड़ा हुआ एक अंग है। इंसानों में भी ग्लोटिस होता है जो बोलने के काम आता है। सांप जब सांस लेते हैं तो यह ग्लोटिस खुलता है। ग्लोटिस सांप की श्वास नली से जुड़ा होता है जो सीधे फेफड़ों से जुड़ता है। सांप के पास इंसानों की ही तरह दो फेफड़े होते हैं, लेकिन काम सिर्फ एक ही करता है। दूसरा फेफड़ा अवशेषी है, यानी समय के साथ वह विलुप्त हो रहा है। अमेरिका की मिसौरी सदर्न स्टेट यूनिवर्सिटी में जीव विज्ञान के सहायक प्रोफेसर डेविड पेनिंग ने कहा कि सांपों में भी फेफड़ा इंसानों की ही तरह होता है। एक फेफड़ा ऑक्सीजन को अवशोषित करता है, दूसरा फेफड़ा काम नहीं करता। सांपों में मौजूद यह दूसरा फेफड़ा कभी उनके पूर्वजों में पाया जाता था। आज के समय यह गुब्बारे की तरह होता है जिसमें सिर्फ हवा भरी होती है। डेविड पेनिंग ने आगे कहा कि जब सांप हिस की आवाज निकालता है तो वो अपनी पसलियों को फैलाता है। सांप एक लंबे सांस खींचता है और फिर लंबे समय तक हवा छोड़ता रहता है। ग्लोटिस से हवा निकलने के कारण ही फुफकार की आवाज आती है। सांप अपनी पसलियों को दबाकर इसकी आवाज को कम ज्यादा कर सकते हैं। अलग अलग प्रजाति के सांप अलग अलग आवाज निकाल सकते हैं। नवभारत टाइम्स की रिपोर्ट।